देखिए भेड़ाघाट जबलपुर धुआंधार। ये संगमरमर की चट्टान है। ये पानी इधर नर्मदा नदी का बहुत तेज़ गति से बहता हुआ पानी। ये एकदम प्योर पानी, ये धुएं की तरह ऊपर उठ रहा पानी यहाँ पे, बहुत तेज़ गति से बहाव है पानी का। देखिए ये धुएं की तरह ऊपर उठ रहा पानी। ये देखिए धुआं उठ रहा पानी का ऊपर, बहुत शानदार व्यू है ये, नेचुरल व्यू। ये देखिए